इसे देखो। हैं? रू। शुक्रिया दोस्त। ही कुछ तो गड़बड़ है। टीम टूलबॉक्स आएगी बचाव के लिए। क्यों टॉर्च? चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हाय टीम टूलबॉक्स, जंगल में एक समस्या आ गई है। बिलडोजर मुश्किल में है। वो पेड़ से कैंडी गिराने की कोशिश कर रहा था, लेकिन पेड़ के दो तनों के बीच में फंस गया। बिलडोजर को छुड़ाने में तुम्हें मदद करनी होगी टीम टूलबॉक्स। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। टॉर्च जल्दी चलो। ओ फिक्र मत करो बड़े दोस्त, हम तुम्हें बाहर निकाल लेंगे। ही हा। हाँ? ओ रू। वो हो। चलो हम ये करके रहेंगे। ठीक है। हैं? लेकिन कोई गड़बड़ है। हैं? ओ ओ वो। अरे बाप रे, हम टकराने जा रहे हैं। वो समस्या सुलझाने के लिए कोई और तरीका ढूंढना पड़ेगा। ओ बस करो टॉर्च। ही। मेरे पास एक योजना है। अनिमा वॉच के उपयोग का समय आ गया है। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग
जाओ। वो दोस्त, सबसे अच्छी कोशिश करो। जरा आहिस्ता मेरे दोस्त। ठीक है। वो हाँ, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। तैयार दोस्त? अच्छा ठीक है। वो